बात करते हैं आज यहाँ पे जो हादसा हुआ है उनके फैमिली मेम्बर्स हैं, तो उनसे बात करते हैं। क्या यहाँ पर क्या है, ये दुर्घटना कैसे, ये क्या था, कैसे क्या हो गया? ये 12 तारीख को आंधी आई, विंड स्टॉर्म। उसकी वजह से हमारा मकान ऊपर वाला 3 छत 5 छत है, लेकिन ऊपर वाले 3 छत उड़ गए। मैं वहाँ बैठा था, वहाँ मैं घास काट रहा था गाय के लिए। मम्मी मेरी वहाँ थी मंदिर के नीचे। तो जी। वो शुक्र है कि ये मकान नीचे की तरफ गया। मतलब कोई भी ग्रेजुअलिटी कोई नहीं हुई? नहीं, जी। हमें बाल बाल बच गए। कल पहले एक पटवारी आया था यहाँ पीछे का, जी। तो उसने यहाँ देखा, जायज़ा लिया। मेरे सामने बोलता है कि ये मकान गिरने के लिए बनाए थे उनने, वो अच्छा, ये पटवारी। पटवारी ने कहा? हाँ। जी। तो डिपार्टमेंट से क्या मतलब, अभी तक एडमिनिस्ट्रेशन से क्या आपको रिलीफ मिला अभी तक? अभी तक तो कुछ नहीं। अभी तक कुछ नहीं। कितने दिन हो गए इस मकान को गिरे हुए? अभी हो गए 1 हफ्ता। 1 हफ्ता हो गया है। तो परसों तहसीलदार साहब आए थे और उनकी टीम, हम्म। उन्होंने भी जायज़ा लिया तो कुछ नहीं बोला। तो यहाँ पे हमने शेड बनाए ताकि नीचे पानी ना आए। जी। पानी नीचे आता है, अच्छा। इसके लिए बनाए शेड। जी, ये देखिए लाइव तस्वीरें दिखा रहे हैं हम आपको। हमारा करीब 8-9 लाख का नुकसान हुआ। इसमें लकड़ी भी थी बनाई हुई, जो यहाँ पे लगाए थे, दरवाजे, विंडो, रोशनदान और भी कुछ। वो करीब करीब 2.5 लाख की थी बनाई हुई, वो भी गिर गई जी। नीचे। ये बताने के ये कि ये था कि सुनने में आया कि आपके यहाँ पे पाइपें भी टूट चुकी हैं, इसकी वजह से पानी का जो आने का हाँ, साधन था। वो भी टूट गई हैं। टैंकी भी टूट गई, जी। बाथरूम भी टूट गया, और और पानी भी नहीं आता है। ये देखिए लाइव तस्वीरें दिखा रहे हैं हम यहाँ पे आपको कि ये घर गिर चुका है, और ये आप देख भी सकते हैं कि ये कैसे घर गिर चुका है, कितना नुकसान हो चुका है। और यहाँ के पटवारी यहाँ पे आकर कहते हैं इनसे, डिपार्टमेंट की तरफ से अभी तक सिर्फ पटवारी यहाँ पे आए हैं और उन्होंने बताया कि ये घर आपने बनाने के लिए गिराया था। तो मैं पूछना चाहता हूँ कि कौन घर अपना गिराने के लिए बनाता है? ये सवाल मेरा एडमिनिस्ट्रेशन से है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि एडमिनिस्ट्रेशन इसके बारे में देखेगी और इनको कोई रिलीफ मिले गवर्नमेंट की तरफ से। तो इसी के साथ धन्यवाद।